हसन खरकानी रमतल खरकान में रहने वाला एक छोटी सी जगह ईरान में क्यों अबूल हसन खरकानी है क्योंकि वो जो मार्फत बास्तामी रम से मुंतकिल हुई है इस वास्तव ये अब खनकानी फरमाते हैं कि दिस पेन इन द लवज़ हार्ट इज़ नॉट फॉर द स्काई ये जो दर्द है आशिक के दिल में ये आसमानों के लिए नहीं है फॉर इट कोलेपस आसमान तो गिर जाते हैं इट इज़ नॉट फॉर द अर्थ ये ज़मीन के लिए नहीं है फॉर इट इट विल सिंक वो डूब जाएगी एंड इट इज़ नॉट फॉर द एंजल्स ये फरिश्तों के लिए नहीं है फॉर दे लूज फॉर बरेंस एंड फॉल कि वो इस, इसकी ताब नहीं ला सकेंगे मगर गिर जाएंगे हदीस मुबारक कि ना मुझे ज़मीन समा सकती ना आसमान मगर मूविन का कल, यानी कोई और चीज़ अल्लाह को नहीं समा सकती कुरान पाक कि ये बार हमने पहाड़ों सब को ऑफ़र किया सबको फौज दिया सब ने माजरत की फिर इंसान ने इसको कबूल किया ये जो मार्फत लाही क्या बार था अल्लाह पाक ने कोई ढाई सौ किलो का पत्थर दिया था नहीं ये मारफत लाही अतल इलाही तो फरिश्ते कर रहे हैं अताात लाही तो फरिश्ते कर रहे हैं सारी मखलूक अताति कर रही हैं ये च्यूटियाँ ये परिंदे ये झरने ये दरिया सब अतातल लही भी कर रहे हैं ज़िक्र लाही भी कर रहे हैं उन हर किसी की अपनी तजबी है ज़िक्र भी कर रहे हैं मन मार्फत इलाही किसको हासिल है क्या पत्थरों को हासिल है पहाड़ों को हासिल है दरियाओं को मारफत हासिल है इतनी तो मार्फत है कि वो हमारा रब है और उसकी हमने माननी मगर जो मारफत जो पहचान जिसके लिए अल्लाह ने मखलूम बनाई वो किस अल्लाह ने उस कौन सी मखलूक में ये मार्फत डाली इंसान के अंदर ये ऐसा ये एक मिनट थोड़ा इस पर सोचिए ज़रा गौर कीजिए हम माशाल्लाह पढ़ते हैं और वाकई हाँ भाई वाकई एक बड़ा अजीम बोझ था और ये एक मुकाम और ये सब मैं इसकी हकीकत पे कभी आपने गौर किया है? क्या बोझ था इसकी हकीकत क्या है और ज़ाहरी बात है जब इंसानों पे डाली गई तो मैं भी हूँ ना मैं भी इंसान हूँ ना तो मुझे क्या ये बोझ है जो मुझे दिया गया है मुझे पहचान आना